नमस्कार, राधा की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम आपको गुड़ की चाय बनाना सिखाएंगे। अगर आप मेरे तरीके से गुड़ की चाय बनाएंगे तो आपकी चाय कभी भी नहीं फटेगी और यह चाय बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। की चाय बनाने के लिए मैंने गैस पर एक सॉसपैन चढ़ा लिया है, उसमें डाल देंगे 2 कप पानी। अब हम पानी को अच्छे से खौलने देंगे और अब पानी में डाल देंगे 2 छोटी इलायची, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी, 4-5 काली मिर्च, 2 लौंग। इन सारी चीज़ों को कूट लेंगे और कूट कर डाल देंगे। इसमें डालकर इस तरह से इसको कूट लेंगे। इसे कूट लिया है, उसी पानी में डाल देंगे और अच्छे से बॉयल होने देंगे। हम इसमें डाल देंगे 1 छोटा टुकड़ा अदरक का, उसको भी कूट कर डालेंगे इसी में। और इधर दूसरे साइड मैंने दूध खौलने के लिए रख दिया है। दूध को भी अच्छे से बॉयल करना है। चाय में अच्छे से उबाल आ गया है और सारी चीज़ें अच्छे से बॉयल हो रही हैं। अब हम इसी में डाल देंगे गुड़। गुड़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए, जितना मीठा पसंद हो, और गुड़ को भी पकने देंगे। गुड़ अच्छे से गल चुका है, आप देख सकते हैं, और अच्छे से बॉयल हो रहा है चाय। और इधर दूध भी अच्छे से बॉयल हो रहा है। अब हम चाय में डाल देंगे 2 कप दूध। आप खौलता हुआ दूध अगर चाय में डालेंगे, आपका चाय कभी भी नहीं फटेगा। चाय बनाने के लिए मैंने 2 कप पानी लिया था, तो हम यहाँ 2 कप दूध डालेंगे और चाय को पकने देंगे। अब हम डाल देंगे 1 चम्मच चाय की पत्ती। चाय अच्छे से बॉयल हो गया है, अब हम इसको छान लेंगे। चाय को छान लिया है, अब हम डाल देंगे इसको मिट्टी के कुल्हड़ में। और आप देख सकते हैं गुड़ की चाय बनकर तैयार है। आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करिए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। एक बार गुड़ की चाय आप भी इस तरह से बनाकर देखिए।